व्यूअर्स मैं हूं आपको उस्मान जहांगीर। आप देख रहे हैं अनबॉक्सिंग टाइप गुरु। व्यूअर्स आज हम आपके लिए बिल्कुल यूनिक सा प्रोडक्ट लेके आए हैं। प्रोडक्ट बिल्कुल डिफरेंट है, हमारी एक्सेसरीज फील्ड से भी थोड़ा सा हट के प्रोडक्ट है। बेसिकली हम आज जिस फील्ड को टच कर रहे हैं वो बेसिकली कंप्यूटर से रिलेटेड है, पीसी से रिलेटेड है। जी व्यूअर्स, आज मैं जिस प्रोडक्ट की बात करूँ वो बेसिकली गेमिंग कीबोर्ड्स है। मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड आजकल मार्केट में बहुत ही जबरदस्त किस्म के RGB लाइट के साथ लॉन्च किए गए हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के, जिसकी आउटर पैकेजिंग मेरे सामने पड़ी, मैं आपको दिखा रहा हूँ। GK400F इस वक्त आपको नजर आ रही है। RGB मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड GK400F की आप आउटर पैकेजिंग देख रहे हैं। ये तमाम इसमें जो आपको नजर आ रही है LED RGB लाइट्स हैं। ये इंशाल्लाह इसकी जो ऑन डिस्प्ले होगी वो मैं आपको इंशाल्लाह नाइट मोड में दिखाऊंगा ताकि आपको जरा क्लियर नजर आए और किस किस किस्म की इसमें लाइटिंग दी गई है। ये व्यूअर्स की आउटर पैकेजिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ। थोड़ा सा मैं इसको बैक से रिमूव करूँ। ये HP का प्रोडक्ट है, HP ब्रांड्स का प्रोडक्ट है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग, बहुत ही स्मार्ट लुकिंग में दी गई जो आपको नजर आ रही है। आप देख रहे हैं इस वक्त तमाम इसकी पैकेजिंग काफी बड़ी है, मैं दिखा रहा हूँ आपको, शायद कैमरे में पूरी नजर आ रही हो। तो ये मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड, आइए इधर इसकी चलते हैं आउटर पैकेजिंग, सो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं ताकि हम इसको चेक कर सकें सब एक्सेसरीज में क्या क्या प्रोडक्ट दी गई है। HP मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड GK400F की हम चाह रहे हैं जी इस वक्त आउटर पैकेजिंग आपको मैं दिखा चुका हूँ। तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं ताकि इसके अंदर प्रोडक्ट क्या चीज़ है और कैसी गई है। जिस वक्त मैं प्रोडक्ट खोल चुका हूँ आपको नजर आ रही है, बहुत ही ज़बरदस्त पैकेजिंग बनाई गई है। मैं ज़रा प्रोडक्ट को निकाल के बाहर चेक कर दूँ पहले। ये भी इस वक्त मैं प्रोडक्ट खोल चुका हूँ, आपको नजर आ रही है। 7 केबल है इसकी जो सिस्टम में लग जाएगी ताकि इसको ऑन किया जाए। ये आप देख रहे हैं बड़ी ज़बरदस्त किस्म का कीबोर्ड डिज़ाइन किया गया HP की तरफ से, बहुत ही ज़बरदस्त लुकिंग है, बहुत ही स्मार्ट लुकिंग दी गई है। इसके अलावा अगर हम पहले और चीज़ें देखें इसके बाद में इसको फिर थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। व्यूअर्स इसके अलावा इसमें जो आइटम दी गई इसमें इसके अलावा इसकी गाइडलाइंस दी गई है और HP की कुछ वारंटी भी इसमें क्लेम करने के लिए दी गई है। इसमें डिटेल्स दी गई है, इस प्रोडक्ट के बारे में डिटेल है और इसमें दोनों लैंग्वेजेस दिए गए, इंग्लिश और चाइनीज़, दोनों लैंग्वेजेस में इसमें डिटेल दी गई है। आपको इसकी तमाम चीज़ें नज़र आ रही हैं, फीचर्स दी गई हैं। इसके अलावा पैकेज कंटेंट्स दिए गए हैं, सिस्टम रिक्वायरमेंट्स दी गई हैं और मल्टीमीडिया एंड बैकलाइट शॉर्टकट आपको नज़र आ रही है, सारी दी गई है। ये आप इसको रीड कर सकते हैं, उसको आप इजीली कनेक्ट करके इसकी लाइटें आप देख सकते हैं और इसकी सॉफ्टवेयर देख सकते हैं। जी इस वक्त ये प्रोडक्ट मैंने अपने हाथों में उठा लिया, आपको नज़र आ रहा है। इस वक्त ये प्रोडक्ट टॉप पे आपको नज़र आ रही है, HP ब्रांड लिखा गया है। ये जो आपको कैमरे में अगर जूम कर दूँ तो आपको नज़र आ रहा है HP ब्रांड लिखा हुआ नज़र आ रहा है। तमाम बिल्कुल यूनिक सा कीबोर्ड डिज़ाइन किया गया है। अगर इसकी मैं थोड़ी सॉफ्टनेस की बात करूँ, आप ये देखें इसकी साउंड आपको सुनती दे रही है, बहुत ही सॉफ्ट चीज़ है, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, बहुत ही नरम। अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा, बहुत ही ज़बरदस्त। अगर मैं थोड़ा सा क्रॉस करके आपको दिखाऊं, इसमें देखिए आपको नीचे साइड से इसमें LED लाइट्स नज़र आ रही है, RGB लाइट्स जो डिफरेंट कलर में दी गई है और इसकी डिफरेंट रोशनीज होती है। इंशाल्लाह इसकी मैं आपको एक कंप्लीट डिटेल वीडियो बनाऊंगा ताकि इसकी लाइटिंग आपको दिखा सकूँ कि कैसी है। अब इसको मैं थोड़ा बैक साइड से आपको चेक करा दूँ। ये आपको देखें जी इस वक्त नज़र आ रही है, इसमें मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड GK400F प्रोडक्ट नेम है और इसके अलावा इसमें रेटेड करंट दिए गए DC 5 वोल्ट 200 mAh की जो वायर। इसके अलावा जो वायर इसके साथ जो वायर दी गई है ये 1.6 मीटर की वायर दी गई है, जो कि काफ़ी मेरे ख्याल में बहुत ही इनफ साइज़ है, काफ़ी अच्छी साइज़ है। जो आप PC के सामने बैठते हैं यूज़ करते हैं उसके लिए बिल्कुल इनफ साइज़ दिया गया है। व्यूअर्स बहुत ही सॉफ्ट कीबोर्ड है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग मटेरियल में बनाया गया। इसके आप मटेरियल की साउंड सुन रहे हैं, ये मैं आपको इसकी साउंड सुना रहा हूँ, आप सुन रहे हैं। और ये इसकी कीबोर्ड से आप इसकी भी साउंड देख रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लुकिंग में दिया गया है। और इंशाल्लाह जब आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। जब बहुत ही सॉफ्टनेस, स्पेशली जब गेमर्स जो होते हैं वो जब यूज़ करते हैं तो उनके लिए इस किस्म की कीबोर्ड्स बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। नॉर्मल कीबोर्ड्स आपने यूज़ किए होंगे जो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होते हैं और डस्ट जाने से थोड़ा सा और भी हार्ड हो जाते हैं या उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम भी आ जाती है। इसकी कीज़ अगर आप देख रहे हैं तो थोड़ी सी अपनी हाइट से ऊँची रखी गई है। ये तमाम चीज़ मैं आपको अगर साइडों से दिखा दूँ, ये देख रहे हैं आपको इसमें LED लाइट्स नज़र आ रही है, अपनी हाइट से थोड़े से ऊपर रखे गए हैं ताकि इसमें बड़ी सॉफ्टनेस इसी तरह जारी रहे। इसके अलावा वीडियो अब इसकी जो नेक्स्ट वीडियो मैं इंशाल्लाह आपको ये बनाऊंगा नाइट मोड में, ताकि इसकी तमाम लाइटें मैं ऑन करके आपको दिखा सकूँ इसमें कितने किस्म की RGB लाइट्स दी गई हैं और किस किस्म के शेड्स दिए गए हैं। वो इंशाल्लाह इसमें मैं अगले क्लिप में आपको इंशाल्लाह पूरी डिटेल के साथ बताऊँगा। आप देख रहे हैं कि हम HP गेमिंग कीबोर्ड जो इस वक्त कनेक्ट कर चुके हैं PC के साथ, डायरेक्ट प्लग इन प्ले के साथ ऑप्शन दी गई। इस वक्त आप देख रहे हैं RGB लाइट्स आपके सामने ऑन है, सारी आपको नज़र आ रही है, मुख्तलिफ शेड्स हैं, रेड, पर्पल, येलो, ग्रीन और इसके अलावा ब्लू शेड दे रही है। अब मैं इसके ज़रा फंक्शन के बटन को प्रेस करके 1 बाय 1 आपको इसके फंक्शन दिखाता हूँ ताकि आपको इसकी लाइटों की जो RGB की कमालात हैं वो आपको नज़र आती हैं। ये FN का बटन आपको नज़र आ रहा है, FN जिस पे लिखा है, इसको मैं प्रेस करके इसके साथ में 1 बाय 1 एक एक बटन आपको दिखाता हूँ ताकि आपको इसकी आप इसकी लाइटिंग देखेंगे चेंज होती जा रही है, आपको नज़र आ रही है 1 बाय 1। आप देख रहे हैं इसमें फंक्शंस चेंज होते जा रहे हैं।
बहुत ही सॉफ्ट कीबोर्ड है, यूज़ ज़रूर कीजिए। अब मैं इस वक्त अपनी लेफ्ट साइड पे कीबोर्ड पे आ गया हूँ। अगर मैं क्यू का बटन दबाता हूँ, इसके साथ मुख्तलिफ कीबोर्ड्स आप 1 बाय 1 ट्राई करते रहें। ये देखें, अब सिर्फ ये आपको ये एरोज और 4 डिजिट्स नज़र आ रहा है। अगर मैं 3 को क्लिक करता हूँ तो आपको ये थोड़ी सी लाइटें नज़र आ जाती हैं। अगर इस तरह मैं 1 बाय 1 आगे चलता जाऊँ तो आपको 1 बाय 1 प्रेस करें, आपको इसके तमाम जो फंक्शन है वो आपको नज़र आते जाएंगे। इस वक्त ये बंद हो चुका है, दोबारा मैं ऑन कर देता हूँ यहाँ से। ये फुल ऑन हो गया कीबोर्ड। मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा दूँ, इसकी लाइट जो नीचे से आपको नज़र आ रही थी, मैं आपको वही दिखाना चाह रहा था। इसमें आपको मैंने कल भी कहा था कि साइड से आपकी LED लाइट्स इसमें दी गई है मुख्तलिफ़ किस्म की। तो लाइट में आप यूज़ करेंगे बहुत ही ज़बरदस्त, आपको बिल्कुल क्लियर नज़र आएगी। इसकी जो डिजिट्स हैं सारी चीज़ें बड़ी ज़बरदस्त नज़र आपको आएंगी। आप इसके मुख्तलिफ फंक्शन यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख रहे हैं व्यूअर्स की, ये इसकी कमालात है। HP का बहुत ज़बरदस्त प्रोडक्ट इन्होंने लॉन्च किया हुआ है स्पेशली गेमर्स के लिए। बहुत ही कमाल का प्रोडक्ट है। जब आप रात को फुल नाइट में जब आप इसको यूज़ करेंगे तो आपकी आंखों पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बल्कि आपको उल्टा यूज़ करने में बहुत ही मज़ा आएगा, क्योंकि इनकी लाइट ही बड़े मध्यम और बहुत ही प्यारी जैसे रेनबो शेप्स में दी गई है उस तरह की दी गई है, मुख्तलिफ शेड के साथ दी गई है। जी हम अपने लास्ट सेगमेंट में आ चुके हैं। HP मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड GK 400F हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं। इसी प्रोडक्ट के बारे में इंशाल्लाह मैं आपको फर्दर इसके जो और मॉडल्स उसी भी आपको डिटेल दूंगा। ये प्रोडक्ट बहुत ही आउटस्टैंडिंग है, नॉर्मल यूज में भी और गेमर्स के लिए भी बहुत ही लाजवाब कीबोर्ड। इसमें मैं आपको दोबारा मतलब आपको दिखा रहा हूँ, इसको आपको नजर आ रहा है। इसकी जो बटन है आप बड़ी सॉफ्टली यूज कर सकते हैं। ये प्रोडक्ट बेसिकली रिलेटेड है कंप्यूटर फील्ड से। हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं XP कंप्यूटर के नाम से जुल्करनैन, उनके पास ये प्रोडक्ट्स तमाम कंप्यूटर रिलेटेड अवेलेबल। अगर ये कोई बाय करना चाहे तो इसके नीचे लिंक में आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दीजिएगा, आप उसके थ्रू उनसे कांटेक्ट करके ये परचेज कर सकते हैं। सब्सक्राइबर के लिए स्पेशल प्राइस हमारी होगी 4500 रुपीज़। इस पर आपको ये अवेलेबल होगी। और इसके अलावा और भी कंप्यूटर से रिलेटेड जितने प्रोडक्ट है आपको XP कंप्यूटर पे मिल सकती हैं। तमाम प्रोडक्ट्स बड़े अच्छे प्राइस में आपको, क्योंकि वो खुद भी होलसेल में डील करते हैं, तो अच्छी प्राइस में आपकी अवेलेबिलिटी हो सकती है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए मैं आपसे इजाजत चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।